मैं रितु लोहिया हूँ। मैं केशवपुर से हूँ। ये मेरी बेटी तनिष्ठा लोहिया, जिसका मैंने ऑपरेशन कराया था डॉक्टर तुषार कांति घोष से। मैंने इसके साथ ये प्रॉब्लम फेस किया था कि रात को सोते समय बहुत स्नोर कर रही थी। तो हम लोगों ने डॉक्टर तुषार कांति के यहाँ विज़िट किया, उनको दिखाया कि इसकी ये प्रॉब्लम हो रही है कि ये रात को बहुत ज़्यादा ज़ोर ज़ोर से खर्राटे ले रही है। तो उन्होंने इसका चेकअप किया, बताया कि इसे एडिनोइड ग्लैंड है, जिसका ऑपरेशन करके ही इसका सोल्यूशन निकल सकता है। ऑपरेशन के बाद ही हम लोगों को काफ़ी रिलीफ मिला, इसे काफ़ी रिलीफ मिला। ये इसके सोने में भी अब इसको बहुत आराम मिलने लगा है। अब ये स्नोर भी नहीं करती है और काफ़ी रिलैक्स होके सोती है। जो इसको काफ़ी प्रॉब्लम होती थी रात को सोने के टाइम में, बहुत ज़ोर ज़ोर से खर्राटे लेना, अचानक से उठ जाना, अब वो सब प्रॉब्लम इसको फेस नहीं करना पड़ता है। डॉक्टर तुषार कांति घोष का नेचर बहुत ही अच्छा है, बहुत ही फैमिलियर है और उनकी पूरी टीम भी बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल और हेल्पफुल है। हम लोगों को जितनी बार भी ज़रूरत पड़ती है, हम लोग फ़ोन पे कॉल करना या कभी भी, तो वो तुरंत हम लोगों की हेल्प करते हैं। उनके साथ कभी आज तक हम लोगों को किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं हुई है। बहुत ही हेल्पफुल नेचर है उनकी, वो और उनकी पूरी टीम बहुत ही अच्छे नेचर की है। मैंने कई लोगों को रेफ़र किया भी है डॉक्टर तुषार कांति घोष के लिए, और सही मायने में बहुत अच्छे डॉक्टर है। अगर किसी को ऐसी प्रॉब्लम होती है तो डॉक्टर तुषार कांति के यहाँ ज़रूर विज़िट करें और उनसे कम से कम आइडिया लें, उनसे राय लें कि उनके या किसी के भी या बच्चों के क्या प्रॉब्लम हो रही है, तो वो बहुत अच्छे से सजेस्ट करते हैं इन सब चीज़ों के बारे में। मुझे रात को सोने में बहुत प्रॉब्लम होती थी। जब डॉक्टर अंकल ने मेरा ऑपरेशन किया, फिर मैं रात को मेरे को सोने में बहुत आराम हो गया।